बनाना सिखा रहे हैं। आज दिखाते हैं झींगा बर्गर कैसे बनता है। पहले हमने ये गोश्त लिया, इसको हम मिक्स करेंगे। ये हमने लाल मिर्ची का पाउडर ले लिया 1 चम्मच, और ये काली मिर्ची का 1 चम्मच, और आधा चम्मच गरम मसाला, और 1 चम्मच ये धनिया पाउडर, धनिया का, और कूटी हुई मिर्ची का 1 चम्मच, और नमक का 1 चम्मच। और इसके अंदर हम थोड़ा सा ये सिरका भी करेंगे। और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसके अंदर सोया सॉस ये ऐड कर रहे हैं। ये हमारा बर्गर का तैयार। बस 15 मिनट के लिए इसको रख देंगे। हमारा बर्गर के लिए मैरिनेट चिकन हो गया। अब इसको हम मैदे के अंदर डालेंगे। तो पूरी तरीके से ऐसे करके मान लेना। गरम करने के लिए खड़ा कर दिया है। ये हमारा तेल गरम हो जाता है, उसके बाद हम ये डालेंगे चिकन।
ये अब हम डाल रहे हैं। इसके अंदर हमें चम्मच नहीं मारना। 5 मिनट के लिए, 5 मिनट के बाद इसको पका जाएंगे। टमाटर, लाल पत्ता और प्याज, ये हमारी लाल पत्ता, गोभी